हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल जेसीबी ट्रैक्टर YZ में। तो गाइस कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर लेकर आ चुके हैं महिंद्रा अर्जुन ट्रैक्टर को, और यहाँ पर जो है भरने वाले हैं 11 को। तो दोस्तों यहाँ पर जो है सोनालिका ट्रैक्टर भी है, उसको भी भरने वाले हैं। तो दोस्तों बड़ी मज़ेदार होने वाली है ये वीडियो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और सभी को शेयर करें। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑपरेटर साहब यहाँ पर बूम किस तरीके से घुमा रहे हैं। हमारे ऑपरेटर साहब जेसीबी मशीन चलाने में काफ़ी सक्षम और माहिर है। तो यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से ऑपरेटर साहब ने पूरी बूम को घुमा दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर गारा को भरने वाले हैं मशीन के अंदर और उसको डालने वाले हैं पसार में। तो दोस्तों बड़ी मज़ेदार होने वाली है ये वीडियो, बने रहे हमारे साथ वीडियो में। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं गारा की मशीन को लेकर आ गए हैं पसार में, और यहाँ पर सारी गारा को डालने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सुमित ड्राइवर जो है ट्रैक्टर पर बैठे हुए हैं। तो दोस्तों ऐसी मज़ेदार वीडियो हमेशा मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और सभी को शेयर करें। तो दोस्तों मिलता हूँ अगली न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।